नमस्कार बंधुगण सत्यम ओडिशा आपको स्वागत। आसतु जाना पाणीपाग किसी गुरुत्वपूर्ण खबर। आसंता 24 घंटा मध्य बंगोपसागर लघुचापर संभावना 26 तारिख में अवपात 27 तारिख में ओडिशा आंध्र उपकूल अतिक्रम करने पूर्वानुमान कर विभाग। उत्तर बंगोपसागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवर संभावना अच्छी। द्वितीय लघुचाप 25 सेप्टेम्बर बेलू पूर्व केन्द्रीय और संलग्न उत्तर बंगोपसागर में सृष्टि होवर संभावना अच्छी। तेबे लघुचापटी पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति कर 26 सेप्टेम्बर बेलू दक्षिण ओडिशा उत्तर आंध्र प्रदेश उपकूल को उत्तर पश्चिम और संलग्न पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर अवपात रूप नेब। यह 27 तारिख में दक्षिण ओडिशा और उत्तर आंध्र प्रदेश उपकूल अतिक्रम करने संभावना अच्छी। 25 रु 27 सेप्टेम्बर मध्य उत्तर और संलग्न केन्द्रीय बंगोपसागर एवं आंध्र प्रदेश ओडिशा पश्चिमबंग उपकूल और यार निकटवर्ती अंचल समुद्र परिस्थिति अशांत रहिबो। 50 रु 60 किलोमीटर बेगर पवन बहियार संभावना रही। 25 रु 27 सेप्टेम्बर मध्य मत्स्यजीवी मानक उत्तर एवं संलग्न केन्द्रीय बंगोपसागर एवं आंध्र प्रदेश ओडिशा पश्चिमबंग उपकूल एवं निकटवर्ती अंचल न जावाक परामर्श दी जाएगी। समुद्र में मत्स्यजीवी मानक 24 सेप्टेम्बर सुधा उपकूल को फेरने को सतर्क करछि विभाग। दुर्गा पूजा प्रबल छेचिक वर्षा माड़ी आसुची गोटे पर गोटे लघुचाप अलर्ट जारी। माड़ी आसुची गोटे पर गोटे लघुचाप आसंता सेप्टेम्बर 25 तारिख और अक्टोबर 1 तारिख पुणी सृष्टि होगा जाऊँगी लघुचाप क्षेत्र। दुईटी लघुचाप प्रभाव ओडिशा प्रबल वर्षा होवर पूर्वानुमान करछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। उत्तर अंडमान सागर और म्यांमार उपकूल घूर्णिबलय सक्रिय रही। आज 22 तारिख आड़क उत्तर बंगोपसागर पहुंचब लघुचाप। 25 तारिख आड़क बंगोपसागर उपर लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हो। लघुचाप प्रभाव में 26 तारिख पर्यंत राज्य में प्रबल वर्षा होवर आशंका रही। 30 तारिख में म्यांमार उपकूल बंगोपसागर आउ एक घूर्णिबलय सृष्टि हो। अक्टोबर 1 तारिख में लघुचाप रूप नेबा सह अधिक घनीभूत होवर संभावना रही। लघुचाप प्रभाव में 1 और 2 तारिख में राज्य में स्वल्प मध्यम धरण वर्षा होवर आशंका रखी। एने सूचना देछि भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। पछकु पछ 3 लघुचाप 26 जाए अति प्रबल वर्षा यही सब जिला को सतर्क कला। चलित मास शेष सप्ताह बंगोपसागर दाना बांधिब 3टी लघुचाप। यह प्रभाव में राज्य में प्रबल अति प्रबल वर्षा हो। मौसुमी जनित निम्नचाप रेखा और ट्रम्प लाइन राज्य में वर्षा होइछि। इतिमध्य उत्तर अंडमान तथा संलग्न म्यांमार उपकूल एक घूर्णिबलय सृष्टि होइछि। यह समुद्र पतन 3.11 किमी ऊपर जाए लंबी थिया बेले 22 तारिख सुधा उत्तर उत्तर पश्चिम दिगरे गति कर उत्तर बंगोपसागर अंचल में पहुंचब। फल राज्य में वर्षार परिमाण 23 तारिख वृद्धि पाइब। उक्त घूर्णिबलयटी 25 तारिख सुधा अधिक घनीभूत हो लघुचाप रूप नेब। यह प्रभाव में 26 तारिख जाए राज्य में प्रबल अति प्रबल वर्षा हो बोली आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र निर्देशिका मनोरमा महांती सूचना देछंती। आंचलिक पाणीपाग केन्द्र सूचना अनुसार गत 24 घंटा मध्य राज्य में प्रबल अति प्रबल वर्षा होइछि। मुख्यतः पाग मेघुआ रही बेले सर्वाधिक 2.7 सेमी वर्षा गजपति जिलार नुआगढ़ अंचल रेकर्ड करिछि। रविवार और सोमवार राज्य 14 जिला बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयागढ़ गंजाम गजपति मयूरभंज केन्दुझर सुंदरगढ़ और किसी स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा हेब। वर्षा समय पवनर बेग घंटा प्रति 30 रु 40 किमी रहिबो। मंगलवार ठार लघुचाप प्रभाव में उत्तर ओडिशा रे वर्षा परिमाण बढ़िबो बोली सूचना दी जाइछि। टाइफोन नागासा ध्वंस विध्वंस करदेब। माड़ी आसुछि भयंकर टाइफोन नागासा। एही वर्षर सबुठारु शक्तिशाली टाइफोन ताइवान को ध्वंस विध्वंस करदेब। कैटेगरी 5 सुपर टाइफोन रे परिणत हेबो बोली जेटीडब्ल्यूसी पूर्वानुमान करिछि। गतकाली सकाळे यह टाइफोन रूप नहीं प्रशांत महासागर बल कुड़ाई बात्या आगक आहरी शक्तिशाली हेब। टाइवान जेतिकी निकटवर्ती हेब सेतिकी अधिक शक्तिशाली हेब। यार व्यासार्ध 200 किलोमीटर बा याठारु अधिक रहिबो। घंटा प्रति 280 रु 300 मिमी बेगरे पवन बहिबो। मंगलवार बुधवार सकाळ मध्य यह ताइवान निकटवर्ती हेब। पूरा ताइवान को ध्वंस विध्वंस करिबो रागासा। खूब जोर पवन सह प्रबल अति प्रबल वर्षा हेब। एथर पार्वण को भिजेइब लघुचाप वर्षा। 25 रे सृष्टि हेब लघुचाप। भिजुची ओडिशा पुणी आसुछि लघुचाप। भिजिब पार्वण एथर पूजा को भिजाइदेव लघुचाप वर्षा। 25 तारिख बेलू बंगोपसागर सृष्टि हेब लघुचाप क्षेत्र। म्यांमार बांग्लादेश तटरे पूर्व केन्द्रीय और संलग्न उत्तर पूर्व बंगोपसागर मध्य लो प्रेसर सृष्टि हेब नहीं पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग। आज खबरटी एतिक थिला। जदि वीडियोटी भल लागिला वीडियोटी लाइक कर दिंतु। चैनल को नथिले चैनल को सब्सक्राइब करके रखि दिंतु। एपरिका पाणीपागर गुरुत्वपूर्ण खबर पाइबा पई। ब्यूरो रिपोर्ट सत्यम ओडिशा।